नमस्कार दोस्तों। आजकल अगर किसी ने छींक मारी तो सब लोग डर जाते हैं कि कहीं इसे कोरोना तो नहीं। लेकिन ये छींक बहुत कारणों से आ सकती है, जिसमें एक कारण है फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स। ये क्या है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। जब भी कोई सनलाइट या किसी और रोशनी को देखता है तो उसे ऐसा लगता है जैसे कि वो अभी छींकने वाला है, और कुछ लोगों को छींक भी आ जाती है। इसे फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स कहा जाता है, और बहुत से साइंटिस्ट आज भी इसके पीछे के कारण को ढूंढने में सक्षम नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।